नमस्कार दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं पीसी बिल्ड, वो भी 85,000 में, जिसमें आप फुल HD 60 FPS में गेम खेल सकते हैं और वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं। और मैंने इस वीडियो में आपको पीसी के कंपोनेंट्स के अनबॉक्सिंग में दिया है। तो मेरा नाम है कुणाल और आप देख रहे हैं टेक टू गो। तो चलिए बिना समय गवाए शुरू करते हैं। और हाँ दोस्तों, आपको मैं एक बात और बताना चाहता हूँ कि मैंने सिर्फ यहीं तक इसमें वॉइस ओवर दिया है। इसके बाद मैंने बैकग्राउंड म्यूज़िक ऑन कर दिया और इसको टाइमलेस वीडियो बना दिया। अगर आपको कोई भी चीज़ समझ में नहीं आए तो आप इसको रिवाइंड करके देख सकते हैं। और जितने भी कंपोनेंट मैंने इस वीडियो में यूज़ किए उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहाँ से आके मेरे चैनल की हेल्प कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं। Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your heart and temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul, I'll be there. Leaving you alone is the hardest, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your heart and temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your heart and temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Wow. Yeah, yeah. On your own. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया
तो लाइक दबाइएगा। अगर आपको जानना है इसके बेंचमार्क रिज़ल्ट तो आप मेरी नेक्स्ट वीडियो में आइए, इसमें मैं इसके बेंचमार्क रिज़ल्ट्स और गेमिंग रिव्यू देने वाला हूँ। अगर आप सोच रहे हैं कि मैंने इसमें स्टॉक कूलर क्यों यूज़ किया, तो भी मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ कि मैंने इसमें स्टॉक कूलर क्यों यूज़ किया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसमें लाइक कीजिए। अगर आपको कोई सवाल या सुझाव है तो आप नीचे कमेंट में कर सकते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम एंड इंडिपेंडेंस डे की बहुत बहुत बधाइयाँ।